टुनी आ पापा कहाँ है पापा? पापा पापा तो क्या कर टुनी? क्या करो मम्मी? ओ मम्मी चाय दो, मम्मी खाना दो, ये कहते हैं बेटा। और भाई को बुला लो करो, कहियो तैमूर भाई आ जाओ मुझसे खेलने। है भाई, तैमूर भाई से भी खेलने नहीं आती हो तुम? तो नहीं खेलने आ जाते हैं।